शेतकऱ्यांच्या हिताला आमचं सर्वोच्च प्राधान्य असून भारत आपले शेतकरी पशुपालक आणि मत्स्योत्पादकांच्या हितासंबंधी कोणतीही तडजोड करणार नाही असं पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी म्हटलं आहे ते आज नवी दिल्ली इथं एम एस स्वामीनाथन यांच्या जन्मशताब्दीनिमित्त आयोजित आंतरराष्ट्रीय परिषदेत बोलत होते शेतकऱ्यांचं उत्पन्न वाढवणं शेतीवरील खर्च कमी करणं उत्पन्नाचे नवे स्रोत निर्माण करणं या उद्दिष्टांवर सरकार निरंतर काम करत असल्याचं ते म्हणाले अपने किसानों का हित सर्वोच्च प्राथमिकता है भारत अपने किसानों के पशुपालकों के और मछुआरे भाई बहनों के हितों के साथ कभी भी समझौता नहीं करेगा और मैं जानता हूं व्यक्तिगत रूप से मुझे बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी लेकिन मैं इसके लिए तैयार हूं मेरे देश के किसानों के लिए मेरे देश के मछुआरों के लिए मेरे देश के पशुपालकों के लिए आज भारत तैयार है पंतप्रधानांनी या कार्यक्रमात डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन यांच्या कार्यकर्तृत्वाला उजाळा दिला आज जगभरात जैवविविधतेबाबत चर्चा होते स्वामीनाथन यांनी या पलीकडे जात जैव आनंदाची संकल्पना मांडली खाद्यान्नात भारताला आत्मनिर्भर बनवण्यात मुलाचं योगदान देणाऱ्या डॉक्टर स्वामीनाथन यांच्यापासून प्रेरणा घेऊन आता पोषण सुरक्षेवर लक्ष केंद्रित करण्याची आवश्यकता पंतप्रधानांनी व्यक्त केली हर प्रोफेशन के योगदान से ही हासिल होगा डॉक्टर स्वामीनाथन से प्रेरणा लेते हुए अब देश के वैज्ञानिकों के पास एक बार फिर इतिहास रचने का मौका है पिछली पीढ़ी के वैज्ञानिकों ने फूड सिक्योरिटी सुनिश्चित की अब न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी पर फोकस करने की आवश्यकता है हमें बा, बायो, फोर्टिफाइड और न्यूट्रिशन से भरपूर फसलों को व्यापक स्तर पर बढ़ाना होगा ताकि लोगों का स्वास्थ्य बेहतर हो केमिकल का उपयोग कम हो नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा मिले इसके लिए हमें अधिक तत्परता दिखानी होगी पंतप्रधा ने अपने भाषण हवामान बदला आव्हानाबाबतही ही विचार मांडले हमें क्लाइमेट रेजिलिएंट क्रॉप्स की ज्यादा से ज्यादा वेराइटीज को विकसित करना होगा ड्राउट टॉलरेंट हीट रेजिस्टेंट और फ्लड एडेप्टिव फसलों पर फोकस करना होगा फसल चक्र कैसे बदला जाए किस मिट्टी के लिए क्या उपयुक्त हैं उस पर अधिक रिसर्च होनी चाहिए इसके साथ ही हमें सस्ते सॉइल टेस्टिंग टूल्स और न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट के तरीके से उसको भी विकसित करने की आवश्यकता है साथियों हमें सोलर पावर माइक्रो इरिगेशन की दिशा में और ज्यादा काम करने की आवश्यकता ट्रीप सिस्टम और प्रिसीजन इरिगेशन को हमें ज्यादा व्यापक और असरदार बनाना होगा क्या हम सैटेलाइट डेटा एआई और मशीन लर्निंग को जोड़ सकते हैं क्या हम ऐसा सिस्टम बना सकते हैं जो उपज का पूर्वानुमान दे सके कीटों की निगरानी कर सके और बुआई के लिए गाइड कर सके क्रॉप डायव्हर्सिफिकेशन बी एक नॅशनल या कार्यक्रमाला केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान उपस्थित होते नैसर्गिक राष्ट्री शेतीवरचा राष्ट्रीय अभियानावर वेगानं काम सुरू असून जमिनीची सुपिकता टिकवून ठेवण्यासाठी राष्ट्रीय दृष्टिकोनातून काम करण्यात येईल असं त्यांनी सांगितलं तो हमारे सोच की दिशा ये हो सोयाबीन हो मूंगफली हो सरसों हो तिल हो या चना मसूर उड़द अरहर हो उसमें उत्पादन कैसे बढ़े एवरग्रीन रेवोल्यूशन वो भी ध्यान में रखना है मित्रों प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में एक प्राकृतिक कृषि मिशन लॉन्च हुआ है और उस पर हम तेजी के साथ काम कर रहे हैं इसलिए कि यह धरती आने वाली पीढ़ियों के लिए भी अन्न फल और सब्जी उपजाती रहे उस दिशा में भी हम लोग गंभीरता से वैज्ञानिक दृष्टिकोण के साथ काम करेंगे हरिता क्रांति से प्रणेते और अन्न सुरक्षा संकल्पने से जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जन्मशताब्दी वर्षानिमित्त आयोजित यह संलना विषय सदा हरिता क्रांति जैव आनंदा मार्ग असा है एम एस स्वामीनाथन संशोधन संस्थेनं कृषी मंत्रालय भारतीय कृषी संशोधन मंडळ आणि राष्ट्रीय कृषी विज्ञान संस्थेच्या सहकार्यानं ही तीन दिवसांची परिषद आयोजित केली आहे यावेळी पंतप्रधानांच्या हस्ते स्वामीनाथन यांच्या गौरवार्थ काढलेल्या नाण्याचं आणि टपाल तिकिटाचंही अनावरण करण्यात आलं नायजेरियाचे शास्त्रज्ञ प्राध्यापक ॲडन नले यांना पहिल्या अन्न आणि शांती पुरस्कारानं सन्मानित करण्यात आलं